इसे ध्यान से सुनिए। अमेज़न का जंगल पृथ्वी पर मौजूद सबसे बड़ा और अद्भुत रेन फॉरेस्ट है। ये विशाल जंगल 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इतना बड़ा भारत जैसा देश 2 बार इसमें समा सकता है। सोचिए, यहाँ 390 अरब से भी ज्यादा पेड़ मौजूद हैं, जो इतने घने और विशालकाय हैं कि सूर्य की किरणें भी जमीन तक नहीं पहुँच पाती। इसे रेन फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ लगभग हमेशा बारिश होती रहती है, और यही वो जगह है जहाँ दुनिया का सबसे खतरनाक जीव ग्रीन एनाकोंडा छिपा रहता है। आप जो सांस लेते हैं उस ऑक्सीजन का 20% हिस्सा इसी जंगल से आता है। इस विशाल जंगल के पेड़ हमसे केवल एक चीज लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, और बदले में हमें जीवनदायिनी ऑक्सीजन देते हैं। यहाँ 16,000 पेड़ पौधों की प्रजातियां और 30 लाख प्रकार के अजीबोगरीब जीव जंतु पाए जाते हैं। ये जंगल सिर्फ एक जंगल नहीं, बल्कि हमारी धरती का धड़कता हुआ दिल है। सोचिए, अगर यह न हो तो हमारी दुनिया कैसी हो जाएगी।